Okay, good morning. Good morning, sir. So, पिछले लेक्चर में हमने ट्रांसमिशन लाइन की शुरुआत की थी, ट्रांसमिशन लाइन थ्योरी, जिसमें हमने पहला टॉपिक जो है वो देखा था लम्प्ड एलिमेंट सर्किट मॉडल फॉर ए ट्रांसमिशन लाइन, है ना। तो पहला टॉपिक जो अपन ने देखा था that was lumped element circuit model for a transmission line. Okay, this was the first one which we have seen. Then second was your wave propagation on a transmission line. Okay, so this we have seen, and we have found out the solutions, traveling wave solutions as Vz and Iz. Okay, where Vz that is equal to Vz is equal to, we have found out V0 plus e to the power minus gamma z, then plus V0 minus e to the power gamma z, और दूसरा हमारा निकला था Iz, that is equal to I0 plus e to the power minus gamma z plus I0 minus e to the power gamma z. ये रिलेशंस अपन ने निकाले थे, ये हमारे थे 6a
and 600. Okay, now we will move to the next topic. और एक चीज और भी निकाल के अपन Z0 characteristic impedance. Z0 characteristic impedance that is equal to under root R plus J omega L divided by G plus J omega C. All right. और हमने इसमें ये भी देखा था कि गामा जो है that is equal to under root R plus J omega L into G plus J omega C. ओके, ये चीज अपन ने देखी थी, इनकी क्योंकि जरूरत पड़ेगी इसलिए मैंने दोबारा से लिख दिया आपके लिए. नाउ वी विल सी आवर थर्ड topic that is lossless transmission line. ओके, अब ये जो सॉल्यूशन अपन ने निकाले थे ऊपर जो मैंने लिखे हैं वो एक जनरल केस के लिए थे ना, जनरल ट्रांसमिशन लाइन जिसमें लॉसेस हैं नहीं है कुछ भी है ना. हमने ऐसा कुछ भी इसमें बात नहीं की थी. अब हम ऐसी बात करेंगे जिसमें कि लॉसलेस ट्रांसमिशन लाइन लेंगे. तो लॉसलेस ट्रांसमिशन लाइन का मतलब क्या हुआ कि इसमें लॉसेस नहीं है ना, यही मतलब हुआ लॉसलेस. ठीक है ना. तो यहाँ पर हम क्या लेंगे, लॉस किसके कारण था, हमने बताया था आपको. लॉसेस के कौन से टर्म है यहाँ पर, कोई भी बता सकता है जिसको याद हो. लॉस किसके कारण हो रहा है यहाँ पे ट्रांसमिशन लाइन में, कोई भी. किसी को याद, रेजिस्टेंस और जी कंडक्टेंस. ओके, वेरी गुड. सो आर इक्वल टू जी है. यदि हम इसको जीरो कर दें तो लॉसलेस हो जाएगी ट्रांसमिशन लाइन, बिकॉज द लॉसेस आर ओनली बिकॉज ऑफ आर एंड जी. सो अब यहां पर अपन क्या करेंगे, आर इक्वल टू जी इज इक्वल टू जीरो कर देंगे. तो अब हमारा गामा क्या बन जाएगा, गामा विच इज नथिंग बट अल्फा प्लस जे बीटा एंड दैट विल बिकम अंडर रूट जे ओमेगा एल आर जीरो हो जाएगा इंटू जे ओमेगा सी. ओके, सो दिस विल बिकम जे ओमेगा अंडर रूट एल सी. ठीक है. तो यहां इस केस में क्या हो गया, इस केस में अल्फा जीरो हो गया क्योंकि यहां तो कोई रियल टर्म है ही नहीं इसमें. गामा में जो निकला जे ओमेगा अंडर रूट एल सी निकला. तो अल्फा बिकम्स जीरो एंड योर बीटा that will become omega root LC. ओके, तो ये हमारे पास मिल गया. तो लॉसलेस ट्रांसमिशन लाइन के लिए क्या हुआ, एटेन्यूएशन कांस्टेंट अल्फा इज जीरो. अल्फा इज योर एटेन्यूएशन कांस्टेंट, राइट. सो दिस अल्फा, दिस इज योर एटेन्यूएशन कांस्टेंट. और जब अल्फा जीरो है तो एटेन्यूएशन होगा नहीं तो लॉसेस नहीं होंगे. ठीक है. आप कैरेक्टरिस्टिक इंपीडेंस क्या बन जाएगा वो भी देखें. कैरेक्टरिस्टिक इंपीडेंस दैट इज गिवन बाय Z0 एंड दिस विल बी इक्वल टू, नाउ R जीरो हो जाएगा. तो ऊपर मैंने इसीलिए इक्वेशन लिखी थी, R जीरो हो गया तो क्या बच गया ऊपर, J ओमेगा L डिवाइडेड बाय J ओमेगा C और दिस इज नथिंग बट अंडर रूट L अपॉन C. So this is the case for lossless transmission line. तो अपन क्या देखते हैं कि Z0 जो है now that is a real number है ना. अब ये कॉम्प्लेक्स नहीं रहा तो अब ये रियल नंबर हो गया. ऑलराइट.
So now let us write the solutions now for voltage and current for a lossless transmission line. तो जो 6A और 6B हमारी जो इक्वेशन हमने लिखी थी वो मॉडिफाई हो जाएगी. किस तरह से मॉडिफाई हो जाएगी कि now we will get VZ that will be equal to V0 plus into e to the power. अब गामा इज इक्वल टू अल्फा प्लस जे बीटा है तो अल्फा 0 हो गया तो दिस विल बिकम e टू द पावर माइनस जे बीटा z. Okay, and then plus v0 minus e to the power j बीटा z. ठीक है, ये इक्वेशन आ गई. सो दिस इज अवर अनदर इक्वेशन. देन वी कैन आल्सो राइट फॉर Iz. सो Iz विल बी इक्वल टू V0 प्लस अपॉन Z0 है ना. I0 प्लस जो लिखा है I0 प्लस की जगह अपन क्या लिख सकते हैं V0 प्लस अपॉन Z0 e to the power minus j beta z plus no sorry, this will be minus now. Minus v0 minus upon z0 into e to the power j beta z. Okay, this will be the expression for Iz, and the wavelength now will be lambda, that is equal to 2 pi by beta. Okay, and that will be equal to, now what is beta? Beta is omega root LC, so this will be 2 pi by omega root LC. Okay, and the phase velocity Vp, phase velocity Vp, that will be equal to omega by beta, that is equal to omega upon omega root LC, and that will be 1 upon root LC. All right, so this will be your phase velocity. क्लियर हो गया? ये समझ में आ गया? किसी को कोई प्रॉब्लम तो पूछिए. क्लियर है? ओके, so now let us move to another topic, and that is now, अपन ने, अब देखिए क्या देख लिया अपन ने, एक जनरल ट्रांसमिशन लाइन देख ली, ओपन ट्रांसमिशन लाइन, ठीक है ना. एक अपन ने देख ली लॉसलेस ट्रांसमिशन लाइन. अब अपन देखेंगे टर्मिनेटेड लॉसलेस ट्रांसमिशन लाइन. तीसरा केस अपन देखेंगे टर्मिनेटेड लॉसलेस ट्रांसमिशन लाइन. ओके, सो अब टर्मिनेटेड का मतलब क्या है कि इसका जो एंड है, एंड पर हम कोई क्या लगा देंगे, कोई एक इंपीडेंस लगा देंगे, लोड इंपीडेंस लगा देंगे. तो चलिए इसका डायग्राम बना लेते हैं कि मान लीजिए ऐसे ट्रांसमिशन लाइन आ रही है, ये हमने ले लिया एक इसका, और ऐसी दूसरी चली आ रही है, ये 2 वायर हो गए इसके, और इसके बीच में अब हम लगा देते हैं सपोज एक लोड, राइट, विच इज नथिंग बट ZL,
और मान लीजिए इसके थ्रू करंट फ्लो कर रहा है आई एल। इसके थ्रू करंट ले लें अपन, आई एल अपन जेड लिख दिया, सॉरी इसको भी सही कर देते हैं, आई एल। तो इसके थ्रू करंट अपने मान लिया आई एल बह रहा है और इसके बीच में यहां पर जो पोटेंशियल है दैट इज सपोज वी एल। ऑलराइट, इसका कैरेक्टरिस्टिक इंपोर्टेंस है Z0, फेज जो है दैट इज बीटा, इस यहां पर वोल्टेज दिया जा रहा है VZ और करंट दिया जा रहा है IZ से, ठीक है। एंड दिस इज योर Z डायरेक्शन। ऑलराइट, जहां पर हम ये जो पॉइंट है जहां पे हमने लोड लगाया है इस पॉइंट को अपन 0 ले रहे हैं और इस तरफ हमने L की डायरेक्शन ले ली, ठीक है। तो दीज थिंग्स वी हैव डन नाउ। तो अब ये मान लें कि मान लीजिए इंसिडेंट वेव जो है दैट इज ऑफ द फॉर्म V0 e to the power minus JB beta Z। सो नाउ इंसिडेंट वेव को अपन ने मान लिया इंसिडेंट वेव दैट इज सपोज V0 plus e to the power minus J beta Z, ठीक है ना। एंड दैट इज सपोज जनरेटेड फ्रॉम ए सोर्स विच इज एट Z लेस देन 0, क्योंकि 0 पे तो अपन ने लोड को मान लिया है, ठीक है ना। यहां पे जो अपन ने 0 लिया है ये, ठीक है, ये पॉइंट, इस पे अपन ने लोड को मान लिया। तो जो सोर्स है, सोर्स तो यहां पे कहीं है, यहां कहीं सोर्स लिया हुआ अपन ने इस जगह पे, ठीक है ना। तो सोर्स जो है दैट इज एट ए पॉइंट विच इज लेस देन 0। सो सोर्स इज एट Z लेस देन 0, ये अपन ने मान, ठीक है ना। और अपन ये भी जानते हैं कि जो वोल्टेज और करंट का रेशियो है इस तरह की ट्रैवलिंग वेव के लिए, है ना, उसको क्या कहते हैं अपन, कैरेक्टरिस्टिक इंपेडेंस Z0। सो रेशियो ऑफ वोल्टेज एंड करंट है दैट इज योर कैरेक्टरिस्टिक इंपेडेंस Z0, राइट। परंतु यदि हम ये माने कि ये जो लाइन है तो एक तो हमारा इसका जो कैरेक्टरिस्टिक इंपेडेंस है, एक सेकेंड, कैरेक्टरिस्टिक इंपेडेंस ऑफ लाइन दैट इज योर Z0, ठीक है ना। और यदि हम ये माने कि ये जो ZL हमने लगाया है दैट इज नॉट इक्वल टू Z0, राइट। तो इफ सपोज वी अज्यूम दैट ZL इज नॉट इक्वल टू Z0, तो क्या होगा, तो रेशियो जो वोल्टेज और करंट का किस पे, लोड पे है, ठीक है ना, दैट शुड बी ZL। क्योंकि लाइन पे तो अपन ने मान लिया कि Z0 है, Z0 इज VZ अपॉन IZ मान लिया, तो लोड पे क्या हो जाएगा, लोड पे ZL हो जाएगा VL अपॉन IL, क्योंकि ZL इज नॉट इक्वल टू Z0, ठीक है ना। तो इसलिए रिफ्लेक्टेड वेव यहां पे मिलेगी हमें, और वो इस तरह की मिलेगी कि जो इस तरह की कंडीशन को सेटिस्फाई कर सके, ठीक है ना। तो अब अपन चलिए लिखते हैं कि टोटल वोल्टेज जो होगा ट्रांसमिशन लाइन पे इंसिडेंट वेव के कारण और रिफ्लेक्टेड वेव के कारण, रिफ्लेक्टेड वेव क्यों है, क्योंकि ZL इज नॉट इक्वल टू Z0, तो उसके कारण जो टोटल वोल्टेज है टोटल वोल्टेज ऑन दी ट्रांसमिशन लाइन। सो टोटल वोल्टेज on the transmission line that will be VZ, all right, that is equal to V0 plus e to the power minus J beta Z plus
V0 minus e to the power minus plus j beta z. ओके, एंड सिमिलरली टोटल करंट जैसा अपन ने पहले लिखा था उसी तरह से Iz दैट विल बी इक्वल टू V0 प्लस अपॉन Z0 e to the power minus j beta z minus V0 minus upon Z0 e to the power j beta z. ठीक है ना, ये टोटल वोल्टेज और टोटल करंट ये हो गया ट्रांसमिशन लाइन पे, ठीक है ना। अब ये जो टोटल वोल्टेज एंड करंट एट द लोड दे आर रिलेटेड बाय द लोड इंपेडेंस, सो एट Z इज इक्वल टू 0। अब यहाँ पे यदि अपन लोड इंपेडेंस कहाँ है हमारा, Z इज इक्वल टू 0 पे है, तो यदि अपन एट Z इज इक्वल टू 0 लिखे तो यही इक्वेशंस हमारी इस तरह से हो जाएंगी, एट Z is equal to 0 because our load is at Z is equal to 0, and therefore we can write at Z is equal to 0 V0, Z की जगह 0 हो गया, V0 that will be equal to V0 plus V0 minus. ओके, यहाँ पे अपन ने Z is equal to 0 पुट अप कर दिया और दूसरा हो जाएगा हमारा I0 that will be equal to V0 plus upon क्या आ जाएगा Z0 minus V0 minus upon Z0. Okay, so this becomes your V0 plus minus V0 minus upon Z0, ठीक है। और ZL क्या हो जाएगा हमारा, ZL होगा हमारा वोल्टेज अपॉन करंट, जो लोड के ऊपर जो वोल्टेज है वो V0 है और करंट है हमारा I0। ओके, सो दैट विल बी योर V0 अपॉन I0। ऑलराइट, सो V0 अपॉन I0 यदि अपन लिखें, ये दोनों वैल्यू जो अपनी आई हैं इनको पुट अप करें तो क्या हो जाएगा, ये दिस विल बी V0 प्लस V0 माइनस डिवाइडेड बाय V0 प्लस माइनस V0 माइनस इनटू Z0, दिस इज योर ZL, ठीक है ना। अब इसको थोड़ा सा और सॉल्व करते हैं कुछ नया टर्म निकालने के लिए, so we can write this as ZL into V0 plus minus V0 minus that is equal to V0 plus V0 minus into Z0। अब अपन V0 प्लस के टर्म एक साथ ले लेते हैं और V0 माइनस के टर्म्स एक साथ ले लेते हैं, तो हमें क्या मिल जाएगा यहाँ पे V0 प्लस इंटू ZL, लेफ्ट हैंड साइड में ZL है और Z0 इधर आएगा तो माइनस Z0 बन गया, सो दिस इज माइनस Z0 इन इक्वल टू V0 माइनस इनटू Z0 प्लस है और ZL इधर आएगा वो भी प्लस हो जाएगा, सो दिस विल बी ZL प्लस Z0। ओके, और दिस यू कैन राइट एज V0 माइनस equal to ZL minus Z0 divided by ZL plus Z0 into V0 plus, ठीक है। अब यहां से हम डिफाइन करते हैं गामा, दैट इज वोल्टेज रिफ्लेक्शन कोएफिशिएंट, सो वी राइट हियर एज गामा that is equal to V0 minus upon V0 plus that is equal to, यहाँ ऊपर की इक्वेशन से अपन इसको लिख सकते हैं ZL minus Z0 upon ZL plus Z0। all right, so this is gamma, this is called
वोल्टेज रिफ्लेक्शन कोएफिशिएंट। ऑलराइट, सो दिस इज इंपॉर्टेंट टर्म, ये ध्यान रखिएगा। सो दिस बिकम्स योर दिस फॉर ए लॉसलेस ट्रांसमिशन लाइन, ZL माइनस Z0 अपॉन ZL प्लस Z0। V0 माइनस क्या है? रिफ्लेक्टेड वोल्टेज है, और V0 प्लस जो है वो इंसिडेंट वोल्टेज है। सो यू कैन डिफाइन वोल्टेज रिफ्लेक्शन कोएफिशिएंट एज द रेशियो ऑफ द एम्पलीट्यूड ऑफ द रिफ्लेक्टेड वोल्टेज V0 माइनस, दैट इज द एम्पलीट्यूड ऑफ द रिफ्लेक्टेड वोल्टेज to the amplitude of the incident voltage wave, right? And therefore now we can write V0 minus, that is equal to gamma V0 plus. All right, and therefore now total voltage and current waves जो हमने इक्वेशन लिखे हैं वो क्या हो जाएंगे, वो देखें नेक्स्ट पेज पे लिखते हैं। So now we will write the expression in terms of gamma for the total voltage. Suppose पहले लिख लेते हैं for total voltage, तो हमारे पास एक्सप्रेशन है Vz, that is equal to V0 plus e to the power minus j beta z plus, अब हमारे पास हमने निकाल लिया V0 माइनस इक्वल टू गामा V0 प्लस, तो V0 माइनस की जगह अपन यहाँ पे लिख देते हैं गामा V0 प्लस e टू द पावर j बीटा z, और दिस बिकम्स इक्वल टू V0 प्लस इंटू e टू द पावर माइनस j बीटा z प्लस gamma e to the power j beta z. So this is one expression, this is for Vz, and then similarly for Iz, वहां पे भी अपन ये पुटअप करेंगे, क्या पुटअप करेंगे, V0 minus is equal to gamma V0 plus, and if you substitute that you will get the expression V0 plus upon Z0 into e to the power minus j beta z minus gamma e to the power, sorry, f again, this should be gamma e to the power j beta z. Okay, so these are the relations now for voltage and current waves on the transmission line which is lossless. ठीक है ना? तो इस तरह की जो वेव है ना, जो हमें मिली है वोल्टेज एंड करंट, जिनका अपन ने एक्सप्रेशन ऊपर लिखा है, राइट, दे कंसिस्ट ऑफ ए सुपरपोजिशन ऑफ इंसिडेंट एंड रिफ्लेक्टेड वेव्स, बिकॉज e टू द पावर माइनस j बीटा z है और e टू द पावर j बीटा z है, so they consist of a superposition of incident and reflected waves. All right, and such waves are called standing waves. These are called standing waves. Okay, अब कब हमें रिफ्लेक्टेड वेव नहीं मिलेगी, कोई भी बता सकता है कि रिफ्लेक्टेड वेव कब नहीं मिलेगी? Anyone? हैं? V0 माइनस 0 हो, गामा 0 बेटा है, when gamma is equal to 0, अभी अपन ने रिलेशन लिखी है ना, ऊपर दोनों निकाले देखिए, ठीक है, तो when gamma V0 माइनस तो 0 हो जाएगा, पर अपन उसके कंडीशन क्या लिखते हैं कि when gamma is equal to 0, ऑलराइट, तो gamma is equal to 0 का मतलब क्या हुआ, कैरेक्टरिस्टिक इंपेडेंस के रूप में क्या कंडीशन हुई, गामा का अपन ने रिलेशन अभी निकाला था ZL माइनस Z0 अपॉन ZL प्लस
Z0, ठीक है ना। तो गामा हमारे पास हमने अभी निकाला था ZL माइनस Z0 अपॉन ZL प्लस Z0। तो गामा जीरो कब होगा? When ZL is equal to ZO, है ना। तो जब कैरेक्टरिस्टिक इम्पीडेंस जो है वो लोड इम्पीडेंस के बराबर हो जाएगा, मतलब जब लोड इम्पीडेंस जो हम लगाएं यदि उसका मान कैरेक्टरिस्टिक इम्पीडेंस के बराबर है, ठीक है ना, तब हमारा जो गामा है वो जीरो होगा एंड देयर विल बी नो रिफ्लेक्टेड वेव, कोई भी वोल्टेज का रिफ्लेक्शन नहीं होगा, ठीक है ना। तो इस तरह का लोड जो होता है उसको अपन कहते हैं मैच्ड लोड। This ZL when it is equal to Z0, this is called matched load। समझ में आ गया? So such a load is said to be matched to the line। Why it is matched? Because there is no reflection of the incident wave, ठीक है। All right, now suppose मैचिंग नहीं हुई, suppose load is mismatched, तब देखें अपन कंडीशन देखें कि when load is mismatched, mismatched का मतलब क्या हुआ? ZL not equal to Z0, ओके। सो लोड इज मिसमैच्ड, तो वहां पे क्या होगा? रिफ्लेक्टेड वेव होगी और जिसके कारण आपको स्टैंडिंग वेव्स मिलेंगी, है ना, जो मैंने आपको बताया। तो रिफ्लेक्टेड वेव के कारण क्या मिलेंगी? स्टैंडिंग वेव्स, है ना। और वोल्टेज निकालना चाहे लाइन के ऊपर कहीं पर भी, तो वो अपन लिख सकते हैं यहाँ से, जो हमारे पास इक्वेशन यहाँ है, इससे अपन लिख सकते हैं इसको कुछ इस तरह से, Vz that is equal to V0 plus e to the power j beta z, ये अपन ने कॉमन ले लिया, e to the power minus j beta z, e to the power minus j beta z इनटू, अब क्या आ जाएगा हमारे पास? 1 आ जाएगा पहला टर्म, और दूसरा टर्म आ जाएगा 1 प्लस गामा, 1 प्लस गामा, ऑलराइट। और e टू द पावर माइनस जे बीटा जेड ऊपर है और e टू द पावर माइनस जे बीटा जेड नीचे आ जाएगा, तो e टू द पावर जे बीटा जेड डिवाइडेड बाय e टू द पावर माइनस जे बीटा जेड, इस तरह से आ जाएगा, ठीक है ना। सो दिस बिकम्स योर Vz दैट इज इक्वल टू V0 प्लस e टू द पावर माइनस j बीटा z इंटू 1 प्लस गामा, and this becomes e to the power 2j beta z, okay। and if you want to write the modulus, है ना, एम्पलीट्यूड लेते हैं अपन, मॉडुलस ले लें, तो मॉडुलस ऑफ Vz that we can write as mod of Vz that we can write as mod of V0 plus into 1 plus mod of 1 plus gamma e to the power 2j beta z, ठीक है। and this again we can write as mod of V0 plus into mod of 1 plus, अब गामा को भी mod गामा के रूप में यदि अपन लिखते हैं, so this becomes mod gamma e to the power j theta ले लें मान लीजिए, तो this becomes e to the power j into theta minus 2 बीटा और सम l ले लेते हैं अपन z की जगह, ठीक है, l mod, जहां पर
L is equal to minus Z. L equal to minus Z is the positive distance measured from the load. This is the positive distance measured from the load which is at Z is equal to 0, है ना। Z is equal to 0 को मैंने लिया था और हमने ये डिस्टेंस किसकी तरफ मेजर किया, सोर्स की तरफ। ठीक है, हमेशा ध्यान में रखें सोर्स की तरफ जो डिस्टेंस मेजर करते हैं उसको माइनस से लिखते हैं और जो सोर्स से लोड की तरफ जो डिस्टेंस मेजर करते हैं उसको प्लस से लिखते हैं। ये कन्वेंशन है, ठीक है ना। और थीटा जो है दैट इज द फेज ऑफ द रिफ्लेक्शन कोएफिशिएंट। थीटा दैट इज द फेज of the reflection coefficient, and this is equal to gamma जो है अपन ने थीटा के रूप में लिखा है, तो गामा इज इक्वल टू मॉड गामा e to the power j थीटा, ठीक है ना, बिकॉज गामा इज योर रिफ्लेक्शन कोएफिशिएंट गामा। तो अब इस रिजल्ट क्या शो कर रहा है कि आपका जो वोल्टेज मैग्नीट्यूड है दैट इज ऑसिलेटिंग विद द पोजीशन z अलोंग द लाइन, ठीक है ना। e टू द पावर j फैक्टर आ गया यहाँ पर, तो इसके कारण ये जो वोल्टेज है यहाँ पर इट इज ऑसिलेटिंग विद पोजीशन z अलोंग द लाइन एंड द मैक्सिमम वैल्यू विल ऑकर when e to the power j into theta minus 2 beta L will be equal to 1. So you will get the maximum value at e to the power, maximum value when e to the power j into theta minus 2 beta L. When this is 1, then you will get the maximum value, and when this is minus 1, you will get the minimum value. So minimum value when this is equal to minus 1, ठीक है ना। and therefore you can write V maximum that is equal to mod of V0 plus into mod of 1 plus mod गामा और पूरे का मॉड, ठीक है। एंड V मिनिमम दैट इज इक्वल टू mod of V0 plus into mod of 1 minus mod गामा और ये पूरे का मॉड, ठीक है ना। तो इस तरह से आपको V मैक्सिमम और V मिनिमम मिल गया। एंड नाउ वी डिफाइन अनदर टर्म एज द रेशियो ऑफ V मैक्सिमम एंड V मिनिमम, एंड दैट वी डिफाइन एज वोल्टेज स्टैंडिंग वेव रेशियो। ओके, सो अनदर टर्म हियर वी डिफाइन VSWR. दिस इज योर voltage standing wave ratio, okay, and this is defined as V maximum upon V minimum, ठीक है। तो VSWR क्या हो जाएगा फिर, so let us write down VSWR that will be equal to V maximum upon V minimum, and that will be equal to 1 plus mod gamma upon 1 minus mod gamma,
ठीक है ना। तो यहाँ पर अपन क्या देख रहे हैं कि VSWR अब क्या हो गया, इट इज ए रियल नंबर, वन थिंग, सो VSWR is a real number and इसकी वैल्यू क्या हो सकती है VSWR की, 1 से लेके इंफिनिटी तक, ठीक है ना। VSWR इट लाइज बिटवीन 1 लेस देन और इक्वल टू VSWR लेस देन और इक्वल टू इंफिनिटी, ठीक है ना। और VSWR इक्वल टू 1 है, इसका मतलब क्या हो जाएगा, VSWR is equal to 1 means what? 1 कब होगा? When gamma is 0, ठीक है ना, then it becomes 1. So VSWR is equal to 1 मिल रहा है, मतलब it is a matched load. Load is matched. It is a matched load. ठीक है? So what is left now? अच्छा, मैच लोड में जो चीज अपन यहाँ देखेंगे वो क्या हो जाएगी, मैच लोड में आपका जब गामा 0 अपन ले रहे हैं, देन इन दैट केस योर VSWR is equal to 1 and when VSWR is equal to 1 your V maximum is equal to V minimum. V maximum is equal to V minimum हमने यहाँ पे ले लिया, तो इन दैट केस VZ mod VZ becomes V0 plus mod V0 plus mod VZ, जो पीछे अपन ने इक्वेशन निकाली है उनसे क्या हो जाएगा mod VZ, क्योंकि गामा 0 हो गया तो mod VZ आपका जो है दैट बिकम्स mod V0 प्लस, ठीक है ना, एंड दैट इज ए कांस्टेंट, तो ये कांस्टेंट हो गया when the load is matched, then such a line is called flat, ठीक है ना। इस तरह से जो कंडीशन मिलती है तो यहाँ पे जो लाइन जो है उसको बोलते हैं फ्लैट लाइन, फ्लैट लाइन, लाइन इज फ्लैट, ठीक है ना। अच्छा, यदि मान लीजिए ये अपन ने अभी जो निकाला रिफ्लेक्शन कोएफिशिएंट एज द रेशियो ऑफ द रिफ्लेक्टेड टू द इंसिडेंट वोल्टेज वेव एम्पलीट्यूड्स दैट वी हैव फाउंड आउट एट द लोड, दैट मींस L इज इक्वल टू 0 वहां पे था, है ना, तो वहां पर हमने निकाला था। परंतु यदि हम कहीं किसी पॉइंट L पर निकालना चाहें तो उसके लिए अपन क्या करेंगे, विल पुट अप Z इज इक्वल टू -L, ठीक है ना, किसी पॉइंट पे निकालने के लिए। और उस केस में आपका गामा L दैट विल बिकम V0 माइनस, अभी अपन ने गामा जो लिया था, ठीक है ना, तो अब यहाँ पे ये क्या बन जाएगा, वहां तो लिया था अपन ने V0 माइनस अपॉन V0 प्लस, अब यहाँ पे हम जनरल ले रहे हैं केस, तो जनरल केस में अपन क्या करेंगे, दिस विल बिकम V0 माइनस e टू द पावर माइनस j बीटा L डिवाइडेड बाय Z की जगह L कर दिया हमने, और V0 प्लस e टू द पावर j बीटा L, ओके। So this we can now write as gamma 0, V0 माइनस अपॉन V0 प्लस, तो गामा 0 हो गया, और ये बन गया आपका e टू द पावर माइनस 2j बीटा L, right? So gamma 0 is the reflection coefficient at Z is equal to 0 and बाकी अपने को e टू द पावर माइनस 2j बीटा L मिल गया, तो ये हम निकाल सकते हैं गामा की वैल्यू, ठीक है ना, एट एनी पॉइंट L ऑन द लाइन, ठीक है ना। सो रिफ्लेक्शन कोएफिशिएंट अपने को यहाँ पे मिल सकता है, ओके। एनी प्रॉब्लम? No, sir. क्लियर? Yes, sir.